मेरा अल्लाह क्या कहता है, मन तक़र्रब इलैया तलक़्क़ैतुहु मिन बईद, तू सारे गुनाह करके आ पर मेरे पास आ, तौबा करने के लिए आ, तो मैं क्या करूंगा, मैं तेरा इस्तक़बाल करूंगा। वमन आरद अन्नी नादैतुहु अन क़रीब, और जो मेरे पास नहीं आता ना तो अल्लाह कहता मैं खुद उसके पास चला जाता हूँ। मैं कहता हूँ अवला का रब्बुन गैरी, मेरे अलावा कोई और खुदा है, मेरे अलावा कोई और रब है, मेरे अलावा कोई और मालिक है, मेरे अलावा कोई और माबूद है, मेरे अलावा कोई और है जिसकी तरफ जा रहा है, पहले कोई मेरे जैसा देख फिर मुझे छोड़।